نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون برادران اسلام بزرگان ملت پردہ نشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی مشہور و معروف آیت پڑھی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں انسان کے مختلف طرح کی آزمائشوں کا تذکرہ کیا اور ان آزمائشوں میں کھڑا اترنے والوں کی بڑی تعریف کی ہے، بڑی بشارتیں سنائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيِّمْ، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے چند چیزوں کے ذریعے سے۔ وہ چیزیں کیا کیا ہیں؟ بِشَيِّمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعُ وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کبھی بھوک ماری، پریشانی، مال و دولت میں گھاٹا، تجارت میں نقصان، کاروبار میں پریشانی، مہنگائی کی مار، اس سے تمہاری آزمائش ہوگی۔ کبھی تمہارے قریب ترین رشتہ دار کا انتقال ہو جائے گا، تمہارے عزیز و اقارب کو اللہ تعالیٰ لے گا، اس کے ذریعے سے تمہاری آزمائش ہوگی۔ والانفس، کبھی خوف و ہراس کا ماحول ہوگا، والخوف، خوف و ہراس کا ماحول ہوگا، اس کے ذریعے سے اللہ آزمائے گا۔ کبھی بیماری اور پریشانیوں سے تمہیں اللہ تعالیٰ آزمائے گا، کبھی بیماری آئے گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو۔ کیسی خوشخبری؟ جب بھی ان کو تکلیف پہنچتی ہے، مصیبت آتی ہے، اذا اصابتہم مصیبہ قالوا انا للہ، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے لیے ہیں، ہمارا وجود، ہماری ہر چیز، ہماری صحت و عافیت، ہماری آل و اولاد، ہماری دولت و مال و منصب، منال و منال، عزت اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف ہی ہمیں لوٹ کے جانا ہے۔ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اللہ نے دیا سو اللہ نے لیا ہے، وہ
परेशान नहीं होता है। उसके बाद कहा कि देखो ऐसे सबर करने वालों के लिए बशारत है, अबशरी साबिरीन الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون। और दूसरा फायदा कहा कि देखो اولئك عليهم صلوات من ربهم, ऐसे लोगों पर उनके रब की तरफ से रहमतें बरकतें सआदतें नाजिल होती है। अल्लाह अकबर, जिनको अल्लाह ताला ईमान के साथ आजमाता है अल्लाह ताला की तरफ से बरकतें सआदतें रहमतें नाजिल होती है। वो उलाइक हुमुल मुहतदून, और यही लोग असल में हिदायत याफ्ता है। हाजरीन, इन आजमाइश में से मैं आपके सामने आज सिर्फ एक आजमाइश को लेकर बात करना चाहूंगा, वो है बीमारी की आजमाइश। और मैंने ये मौज़ू इसलिए इख्तियार किया है कि कल तक मेरे ख्याल से 7 से 8 लोगों ने बीमारी से शिफा याबी के लिए दरख्वास्त की है, परेशान है। अल्लाह उन सबको शिफाए कामिला सेहत आजिला अता फरमाए जिन्होंने दरख्वास्त की है, और सारे मुसलमानों के बीमारों को अल्लाह ताला शिफाए कुल्ली दे, उनकी उनकी परेशानियों में अल्लाह ताला उनको अजर दे, सबर दे, और पल पल जो तकलीफें बर्दाश्त करते हैं अल्लाह ताला पल पल तो उनको इबादत का सवाब दे, और अल्लाह तबरक ताला उनको शिफा दे और दुनिया और आखिरत में कामयाब कर। आमीन या रब्बल आलमीन। हाजरीन, किताब सुन्नत में कुछ ऐसी तालीमात हैं जिन तालीमात को अगर हम वक्तन फवक्तन सुने सुनाएं तो हमें हौसला मिलता है, हमें हौसला मिलता है, अल्लाह से हमें और ज्यादा ताल्लुक जुड़ जाता है हमारा। और कभी ऐसा होता है कि बीमार इंसान बीमारी में अपने आप को बड़ा तन्हा महसूस करता है, बड़ा परेशान होता है, वो तकलीफों को सहते सहते कभी अल्लाह ताला से ना उम्मीद हो जाता है, कभी ऐसे कलिमात कह देते हैं जिसकी वजह से वो कुफर तक पहुंच जाता है, और कभी वो मायूस होकर अल्लाह ताला से छोड़कर कभी गैरुल्लाह के दर पे जाकर शिरकिया काम करते हैं, शिरकिया इलाज करते हैं, सेहत के साथ साथ ईमान को भी लुटा देता है, और कभी अल्लाह से गिला शिकवा कर बैठता है। तो याद रखे मेरे भाइयों, ऐसे हालात में बहुत जरूरी है कि हम वक्तन फवक्तन ऐसी किताब व सुन्नत की तालीमात को सुने सुनाए ताकि अल्लाह से हमारी उम्मीदें वाबस्ता हो, ईमान पर हम डटे रहें और हमें हौसला मिले, परेशान ना हो। आइए, क्या कुछ तालीमात है बीमारी से मुतालिक आए हम मुख्तसर वक्त में मालूम करते हैं। हाजरीन गिरामी, सबसे पहली बात, बीमारी मांगनी नहीं चाहिए। तंदुरुस्ती 1000 नेमत, आफियत सबसे बड़ी दौलत। अहले इल्म ने लिखा है ईमान व अकीदा तौहीद के बाद, ईमान व अकीदा तौहीद के बाद सबसे बड़ी दौलत अगर है वो आफियत की दौलत है, वो आफियत की दौलत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सुबह शाम अस्कार में आफियत मांगते थे, اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره, اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي ومحل اهلي ومالي। हर चीज में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आफियत मांगी है, और इस सिलसिले में काफी रिवायतें और काफी हदीसें हैं। आफियत हमें मांगना चाहिए, अल्लाह सबको आफियत के दौलत से मालामाल फरमाए। और अगर उसके बाद, उसके बावजूद भी अगर बीमारी आ जाए, बीमारी अगर आ जाए तो हमें ये बीमारी के हालत में इस्लामी एतबार से क्या करना चाहिए, क्या हौसला मिलना चाहिए और किस तरह के काम हमें करना चाहिए, आइए चंद बातें हम मालूम करते हैं। हाजरीन गिरामी, सबसे पहले हमें एहतियात से काम लेना चाहिए कि बीमारी से पहले हमें एहतियात करना है, और एहतियात में बहुत सारी चीज़ें हैं कि खाने पीने में एहतियात करें, जरासीम के फैलने से एहतियात करें, दीगर चीज़ों से गुरेज और परहेज करें जिनकी वजह से बीमारियां फैलती है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, अल्लाह से आफियत मांगे, एहतियात किए, सब कुछ किए, उसके बावजूद भी अगर बीमारी आ गई तो सबसे पहले मोमिनाना वस्फ और मोमिनाना सोच ये होनी चाहिए, हम मोमिन है और हमने क्या ईमान रखा है। वल कद्र खैरी ही व शर, तकदीर में अच्छा बुरा जो भी है हमने उस पर भी ईमान रखा है। हमने ये नहीं कहा कि तकदीर के सिर्फ अच्छाई पर हमारा ईमान है, तकदीर में जो परेशानी है, तकलीफ है, बीमारी है, इन पर भी हमारा ईमान है। ये सोचना मर्जी
मौला अधम औला, अल्लाह की मर्जी है, सब पे बड़ी बात है। अल्लाह तू जिस हालत पे रखे तेरा शुक्र है, तेरा करम है। अल्लाह तबरक ताला के सामने एक मोमिन इस तरह की सोच रखें और उसको सबर करना चाहिए। सही मुस्लिम की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजबन लि अमरिल मोमिन, मोमिन की अजीब शान होती है, इन अमरहु कुल्लहु लहु खैर, उसका हर मामला खैर का होता है। अगर उसको अच्छाई मिलती है, फराखी मिलती है और अच्छी आसुदगी आती है, अच्छी हालतें आती हैं, वो शुक्र करता है, उसके लिए ये खैर का मामला होता है। तकलीफें और परेशानी आती हैं, सबर करता है, ये सबर भी उसके लिए पल पल इबादत का सवाब उसको दिलाता है। याद रखो मेरे भाइयों, सबर एक इबादत है। आप जितना बड़ा सबर करोगे अल्लाह ताला उतनी बड़ी इबादत का सवाब आपको देगा। वबशरिस साबिरीन। हाजरीन, ये पहला पैगाम है और ये बात भी याद रखें कि सहाबा इकराम को, अंबिया इजाम को अल्लाह तबरक ताला ने कैसे कैसे आजमाया। सब्र अय्यूब आप जानते हो, हाँ, सब्र अय्यूब, अल्लाह अकबर, अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के प्यारे बंदे, अल्लाह ने जिनके बारे में कहा कि बेहतरीन बंदा है, जो अल्लाह की तरफ रुजू होने वाले, सबर करने वाले, बहुत अच्छा बंदा है, उसके बावजूद भी देखो अल्लाह ने कैसे आजमाया। बेहतरीन उनकी हुकूमत, सल्तनत और राजमहल ये सब छिन गई उनसे। फिर साथ ही साथ अल्लाह ताला ने ये भी आजमाया कि उनको बीमारी दी, और बीमारी भी एक दो दिन नहीं, रिवायतों में आता है कि बाज़ रिवायतों में 17 साल और बाज़ रिवायतों में 30 या 33 साल तक वो बीमार थे। अल्लाह अकबर, इतने साल तक वो बीमार रहे, लेकिन कभी हर्फ शिकवा नहीं है और कभी अल्लाह ताला से शिकवा नहीं किए और अल्लाह से दुआ भी कर रहे हैं। अल्लाह अकबर, क्या दुआ है। अंता रहमुर राहिमीन, मुझे तकलीफ पहुंची है, ये नहीं कहा कि अल्लाह तूने तकलीफ दी है, नहीं, मुझे तकलीफ पहुंची, अन्नी मस्सनी अद्दुर, कुसूर मेरा है, अल्लाह तो अरहमुर राहिमीन है, तो रहम करने वालों का बड़ा मेहरबान है, तेरी रहमत से, तेरी मेहरबानी से, तेरे करम से, तेरे आफू से, तेरी दरगुजारी से मुझे ना उम्मीदी नहीं है, अल्लाह तो अरहमुर राहिमीन है, अल्लाह तुझसे उम्मीद है, तो एक ना एक दिन शिफा देगा, शायद हमारे गुनाहों की सजा मिल रही है। और एक बात याद रखें मेरे भाइयों, सलफ का यह तरीका होता था, सलफ का यह तरीका होता था, अगर वो अपने आप को बीमारी में, मुसीबत में, आजमाइश में मुब्तला पाते तो सोचते शायद अल्लाह मुझे आजमा रहा है, आजमा रहा है, अल्लाह ताला के बारगाह में शायद के मैं कुछ गुनाह किया हूं, उन गुनाहों की सजा अल्लाह दे रहा है। सलफ के बारे में आता है, अगर वो कई साल तक बीमार ना होते तो अल्लाह से रोते, अल्लाह शायद हमारे गुनाहों से तू पाक साफ नहीं कर रहा है। अल्लाह अकबर, हाँ, पाक साफ नहीं कर रहा है, इस तरह से वो बारगाह इलाही में बीमारी मांगते नहीं, कम से कम ये सोचते अल्लाह हमें गुनाहों से पाक साफ कर रहा है। और अगर दूसरों को, सलफ के की ये सोच थी, अगर दूसरों को बीमारी में मुब्तला देखते तो सोचते अल्लाह इनके मुकाम को ऊंचा कर रहा है, अल्लाह इनके मुकाम को, दर्जात को बुलंद कर रहा है। हमारी सोच क्या है, हम अगर दूसरों को मुसीबत में, बीमारी में, तकलीफ में, मुसीबतों में मुब्तला पाते हैं तो सोचते हैं बड़ा गुनहगार इंसान है, बड़ा कुछ किया होगा, अल्लाह सजा दे रहा है देखो, और अपने बारे में सोचते अल्लाह मेरे दर्जात को बुलंद कर रहा है। ये सलफ की सोच नहीं है, सलफ इससे उल्टी सोचते थे। हाजिरीन गिरामी, कैसे आप देखो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इन अशद الناس ابتلاء الانبياء ثم الامثل فالامثل, सबसे ज्यादा आजमाइश अंबिया की हुई है, ईमान के हिसाब से आजमाइश होगी, फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने सहाबा को भी आजमाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, आपको इतना तेज बुखार आता, नबी ने फरमाया, देखो जी, तुम में से दो आदमी का बुखार मुझे अकेले को आता है, दो आदमी का बुखार अकेले को आता है, ऊपर अगर कोई चादर ओढ़ दी जाती वो गर्म होके उसके ऊपर की चादर भी गर्म हो जाती थी, और आपके सर पे इतने पानी बहाया जाता था फिर भी आप तप जाते थे। अल्लाह अकबर, ये अल्लाह के हबीब हैं, ये अल्लाह के प्यारे हैं, ये अल्लाह के दुलारे हैं, उसके बावजूद भी देखो ऐसी आजमाइश है।
आपकी सारी जिंदगी आजमाइश है। आप अल्लाह ताला के खलील इब्राहिम को देख लो, सारी जिंदगी आजमाइश है। याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह तबरक ताला अपने नेक बंदों को ऊंचा मुकाम देना चाहता है और उस वक्त उनको आजमाइशों में मुब्तला करता है। यह सहाबी रसूल इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह ने उनको ऐसे आजमाया। अल्लाह अकबर। आम तौर से जिनको फालिज की बीमारी होती है वो एक साइड होता है, लेकिन अल्लाह ने इनको आजमाया दोनों तरफ, दो हाथ दोनों पैर सब सुंद सब शल हो गए। कजाए हाजत बिस्तर पे करते थे आप, उनके चारपाई में एक सुराख कर दिया गया था, वहीं पर वो पेशाब पखाना करते थे, नीचे कुछ रखा गया था, और अल्लाह अकबर कभी हरफे शिकायत नहीं। उसी हालत में फरिश्ते आते उनको सलाम करते, फरिश्ते आते उनको सलाम करते, अल्लाह कितने चाहते ये सहाबी रसूल इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु। अहले इल्म लिखते हैं इसी हालत में वो 13 साल या 17 साल तक रहे। अल्लाह अकबर। 17 साल या 13 साल तक इसी हालत में रहे, कभी हरफ शिकायत नहीं है। देखो ये अल्लाह के निकोकार बंदे हैं, ऐसे आपको हजारों मिसालें मिल जाएंगी। आप और हमें चाहिए कि देखो अल्लाह ना करे, हजार बार ना करे, अगर बीमारी आ जाए तो हमें सब्र करना चाहिए, और अल्लाह तबरक ताला याद रखो हमें बड़ा अजर देता है। ये बीमारी बसाओकात बहुत सारी बशारतें लेकर आती हैं। हाँ, बीमारी बहुत सारी बशारतें लेकर आती हैं। एक जुमला याद रखना मेरे भाइयों, वो तंदुरुस्ती, वो सेहत, वो तंदुरुस्ती, वो आसूदगी, वो अच्छी हालत जो हमें अल्लाह से दीन से दूर कर दे, गाफिल बना दे, मगरूर बना दे, उससे बेहतर है वो बीमारी, वो तंगहाली, वो परेशानी, वो तकलीफ, वो आजमाइश जो अल्लाह से हमें करीब कर दे, जो हमें दीन से करीब कर दे, हमें नेक बना दे, हमें मस्जिद के दरवाजे पर आने वाले बना दे। और न क्या होता है, कितने आप ऐसे लोगों को देखेंगे तंदुरुस्ती की हालत में, आसूदगी की हालत में, फराकी की हालत में, वो बड़े मगरूर थे, अपनी ताकत में इनको नशा था, गुरूर था, और अपने दौलत पर इनको बड़ा नशा था, गर्रा था, और दूसरों को हकीर समझते थे, और अल्लाह तबरक ताला को याद नहीं करते थे, और मस्जिद कभी नहीं आया करते थे। क्या बीमार हुए, क्या परेशानी आई, क्या आजमाइश आई, अब देखो मस्जिद आना शुरू गए, अल्लाह को याद करना शुरू हुए, तौबा इस्तिगफार करने लगे, नेक ने लगे, दुआओं का एहतमाम शुरू कर दिए। अच्छी बात है, अच्छी बात है। चलो उस हालत से ये हालत उसकी अच्छी है कि नहीं, ये हालत उसकी अच्छी है। याद रखो बीमारी बहुत सारी बशारतें लेकर आती है। आइए मैं आपके सामने दुनिया और आखिरत की बीमारी की चंद बशारतों को सुना दिया करता हूं कि क्या क्या बशारतें लेकर आती है बीमारी। हमें अपनी गलतियों को एहसास दिलाती है, ख्वाब गफलत से हमें जगाती है। बीमारियां हमें ख्वाब गफलत से जगाती है, और हमारी जो पुरानी हालतें हैं उन हालतों से हमें गलतियों को इस्लाह करने का मौका देती है कि नहीं। कितने ऐसे लोगों को हमने देखा है कि बीमार होने के बाद वो अच्छे नेक बन गए, अच्छे बन गए, और अल्लाह वाले बन गए, अल्लाह के रास्ते में खर्चा करने वाले बन गए। हाजिर निगरामी, इसी तरह से ये बीमारियां हमें अल्लाह ताला से करीब करती है, अल्लाह की रहमतों अल्लाह की नेमतों से हमें करीब करती है, अल्लाह की मगफरतों से हमें करीब करती है। और अल्लाह अकबर, इतनी बड़ी बशारत है कि अल्लाह तबरक ताला की मोहब्बत के हकदार हमें बना देती है। अगर मोमिन इंसान है, ईमान के साथ, उसके अकीदाए तौहीद के साथ साथ वो बीमार है, याद रखो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। सही बुखारी की हदीस से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह तआला इदा अहब्ब कौमन इब्तलाहुम, अल्लाह ताला जिन लोगों से मोहब्बत करता है उनको आजमाता है, उनको आजमाइशों में, मुसीबतों में, बीमारियों में, तकलीफों में मुब्तला करता है, तो अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है, अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है। एक बशारत है। दूसरी बशारत सुन ले कि ऐसे लोगों के लिए अल्लाह तबरक ताला खैर का इरादा फरमाता है, ऐसे लोगों से अल्लाह ताला खैर का इरादा फरमाता है। सही बुखारी की हदीस है, मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन इसिब मिन हो, अल्लाह ताला जिससे खैर चाहता है उसको मुसीबत में मुबतला करता है। क्या क्या खैर है, देखो दुनिया और आखिरत की इतने खैर है। एक तो मैंने अभी अर्ज किया कि आदमी जब सबर करता है ना, सबर एक इबादत है,
और एक बात याद रखो, सब्रे मजबूरी नहीं होनी चाहिए, सब्रे मसरूरी होनी चाहिए, यानी खंदा पेशानी के साथ कबूल करना है। और जो भी अल्लाह का फैसला है आपको खंदा पेशानी के साथ कबूल करना, खुशी बा खुशी कबूल करना है। ऐसा ना हो कि गिला शिकवा करके अल्लाह ने मुझे ऐसा क्यों किया है, मैं क्या बिगाड़ा था, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है, मेरे बच्चों को अल्लाह ने ऐसे क्या किया है, इतना छोटा बच्चा पाप क्या बिगाड़ा था। नऊज़ु बिल्लाह, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, वो अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह बेहतर जानता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह तबरक ताला किसी बंदे को आजमाता है और उसके महबूब चीज को छीन लेता है, अब अल्लाह ताला देखना चाहता बंदा क्या करता है, बंदा क्या करता है। अगर वो कहता है कि अल्लाह तेरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, ये कहता है। और एक मसला भी याद रखें, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल नबी ने फरमाया, ये मुसीबत और तकलीफ के वक्त में कहना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, और अच्छी हालातों में अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस सालिहात, ये कहना चाहिए। हम लोग कभी कभार अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल ये परेशानी और तकलीफ में कहना चाहिए। तो जब वो अल्लाह की आजमाइशों में सबर करता है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है, अल्लाह फरिश्तों से पूछता, अल्लाह आई फरिश्ते, मैंने इस बंदे के महबूब चीज को छीन लिया है, चाहे सेहत के तौर पर हो, औलाद के तौर पर हो, रिश्तेदार व अकारिब के तौर पर हो, चाहे किसी और के तौर पर हो, तो उस बंदे ने क्या किया। फरिश्ते जाकर कहते, अल्लाह उस बंदे ने सबसे पहले कहा अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, और फिर कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह कहता, अच्छा बंदे ने इतनी तकलीफ और मुसीबत और बीमारी और परेशानियों में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा है, तुम याद रखो ऐ फरिश्तो, तुम गवाह रहो, मैंने उनके लिए जन्नत में घर रखा है और उसको खास कर दिया उनके लिए, और उसका नाम रखा बैतुल हम्द, तारीफों का घर है। ऐसी हालतों में वो तारीफ करता है अल्लाह ताला की, तारीफों का घर है, तुम गवाह याद रहो। अल्लाहु अकबर, इतनी बड़ी बात है मेरे भाइयों, याद रखना, अल्लाह और भी खैर से नवाजता है। आगे बढ़ें, अल्लाह तबरक ताला जब आप पल पल सबर करते हैं, एक तो सबर का सवाब है, पल पल सवाब है, पल पल आपको जब जब आपको वो आपकी नियामत याद आए, आपकी दौलत याद आए, आपकी औलाद याद आए, आपके रिश्तेदार याद आए, तो आप क्या करते हो, सबर करते हो पल पल। ये पल पल सबर आपको पल पल अल्लाह ताला इबादत का सवाब देता है। अल्लाह अकबर, इबादत का सवाब आपको अल्लाह ताला कितना दे रहा है कि बैठे बैठे आपकी इबादत का सवाब मिल रहा है। हाज़रीन गिरामी, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया इन्नमा الصابرون بغير حساب, कि सबर करने वालों को बेहिसाब बदला मिलता है। इन्न अल्लाह मा साबिरीन, और अल्लाह ताला सबर करने वालों के साथ हो जाता है, अल्लाह की मदद नुसरत ताईद इनके साथ होती है। और आइए आखिरत में ऐसे लोगों के लिए बड़ी बड़ी नेमत, बड़ा खैर और बड़ा अजर है। एक हदीस समात फरमाए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिलसिले हदीस सहीह की सही रिवायत है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कल कयामत के मैदान में लयवद्दन्ना अहलुल आफिया यौमल कयामा, आफियत में रहने वाले लोग कल कयामत के दिन ये तमन्ना करेंगे, लवद्दन्ना अहलुल आफियत यौमल कयामा लव अन्न जुलूदा मुकरिदत बिल मकारिद, काश के रोजे कयामत, कल रोजे कयामत इन कल दुनिया में इनके चमड़ों को कैंचियों से काट दिया गया होता, ये बीमार होते और बीमार होने के बाद इनके जिस्मों को कैंचियों से काट दिया गया होता, यानी कई कई ऑपरेशन हुआ होता और इनको तकलीफ हुई होती। कल जो है आफियत में रहने वाले लोग, जो दुनिया में बीमार नहीं हुए, आफियत में रहने वाले लोग कयामत के मैदान में तमन्ना करेंगे, काश के मैं भी बीमार होता, मुझे भी परेशानी आती, क्यों ये तमन्ना करेंगे। जिन लोगों को तकलीफ और मुसीबत पहुंची थी, उनको जो अजर मिलेगा, इतना बड़ा अल्लाह अजर देगा, इतना सवाब देगा, इतना ऊंचा मुकाम देगा कि उनके ऊंचा मुकाम को देखकर, अजर और सवाब को देखकर तमन्ना करेंगे, काश के दुनिया में मैं भी बीमार होता और मेरे चमड़ों को कैंचियों से काट दिया गया होता, मुझे इतना बड़ा अजर मिलता। अल्लाह अकबर। याद रखो मेरे भाइयों, सबर करें, बीमारी बहुत सारी बशारतें लेकर आती है। एक और भी बात सुन ले, हदीसों से पता यह चलता है कि जो इंसान दुनिया में बीमार हैं, आखिरत में उनके लिए अजाब नहीं है।
दुनिया में जो बीमार होके तड़प के बीमारी में मुब्तला होके गया है उसके लिए अजाब नहीं है। अल्लाह अकबर। देखो मोमिन के पैर में अगर कांटा चुभता है उस पर वो सबर करता है, उसके लिए अजर है। कांटा चुभने से इतनी बड़ी बड़ी बीमारियां अल्लाह हिफाजत फरमाए, इतनी बड़ी बड़ी बीमारियां जिनके लिए क्या क्या इलाज करना पड़ता है, क्या क्या दवाई, क्या क्या प्रोसीजर होते हैं, दिल दहल जाता है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अगर उन पे वो सबर करे कितना बड़ा अजर मिलेगा। सुन ले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सही बुखारी की हदीस है, और इस हदीस को पहले मेरी माँ और बहने सुने, मेरी माँ और बहने सुने। सही बुखारी की हदीस से, एक औरत अल्लाह के रसूल के पास आती है और कहती है, इन्नी इमरातुन उसरा, अल्लाह के रसूल मैं एक ऐसी औरत हूँ मुझे फिट्स की बीमारी है, मैं रहते रहते एकदम बेहोश होकर गिर जाती हूँ, अल्लाह से आप दुआ कर दीजिए मुझे शिफा मिल जाए। अल्लाह के रसूल ने कहा, मैं चाहूं तो तुम्हारे लिए दुआ कर दूं तुम्हें शिफा मिल जाए, और अगर तुम इसी हालत पे रहो और अल्लाह से अल्लाह के वास्ते सबर करो, फलकिल जन्ना, तो तुम्हारे लिए जन्नत है। बोलो क्या चाहिए, सहाबा को क्या चाहिए बोलो। सहाबिया ने कहा, अल्लाह अकबर, अल्लाह के रसूल मुझे जन्नत चाहिए, मुझे जन्नत चाहिए, ऐसी हजार बीमारियां मंजूर है, मुझे जन्नत चाहिए, इतनी दुआ कर दीजिए। मेरी माँ और बहने कान खोल के सुने, इतनी दुआ कर दीजिए अल्लाह के रसूल कि मैं जब बीमार होके बेहोश होके गिर जाती हूँ, मेरे जिस्म से कपड़े हट जाते हैं, बेपर्दगी होती है, जरा अल्लाह से इतनी दुआ कर दीजिए मैं कि अगर बेहोश होके गिर जाऊं, मैं बेपर्दा ना हो जाऊं, मेरे जिस्म का मेरे सतर खुल ना जाए। अल्लाह अकबर। बीमारी में बेहोशी में सतर छुपाना चाहती है, अपने जिस्म की नुमाइश करना नहीं चाहती है। आज हम लोग होश रखकर अकल रखकर जो जितने दुनियावी एतबार से लिखी पड़ी है वो अपने जिस्म की उतनी नुमाइश करती है और बेपर्दगी बेहयाई का मुजाहरा करती है। याद रखो मेरी बहने और मेरी बाएं, याद रखो इस औरत से इबरत हासिल करो, बीमारी और बेहोशी में भी इतने पर्दे का ख्याल। अल्लाह अकबर। हाजरीन निगरामी, एक दूसरी हदीस सुन ले। अबू हुरैरा रावी हैं और इब्ने माजा की सही रिवायत है, शेख अल्बानी ने सही कहा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा एक सहाबी की इयादत के लिए पहुंचे, एक सहाबी की इयादत के लिए पहुंचे। पहुंचने के बाद आपने देखा कि वो सहाबी बीमारी से तड़प रहे हैं और उनका जिस्म तप रहा है। नबी ने फरमाया, अबशिर अबशिर, खुश हो जाओ खुश हो जाओ। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल किस चीज की बशारत, ऐसी हालत में किस चीज की बशारत जब दे रहे हो। कहा कि देखो अल्लाह ताला कहता है, हदीस कुदसी है ये, कहा कि अल्लाह ताला कहता है हदीस कुदसी, इसको समाप्त फरमाएं कि जब मैं किसी मोमिन बंदा, मोमिन हो, अल्लाह अकबर, मोमिन बन जाओ मेरे भाइयों, मोमिन बन जाओ सब ठीक ठाक हो जाए, तौहीद मोमिन ईमान हर मसले का हल है। अल्लाह ताला कहता है, जुमला सुन ले हदीस के, अल्लाह कहता है, फइन्नहा नारी उसल्लितुहा अला अब्दी, ये नार है, ये आग का कुछ हिस्सा है, ये जहन्नम का कुछ हिस्सा है, फइन्नहा नारी उसल्लितुहा अला अब्दी अल मोमिन, मैं मोमिन बंदों को दुनिया में तकलीफ मुसीबत परेशानी बीमारी जो देता हूं, ये आखिरत के अजाब का कुछ हिस्सा है, दुनिया में क्यों देता हूं, दुनिया में क्यों देता हूं, लितकूना हद्दहु मिनन नार फिल आखिरा, ताकि आखिरत में कोई उसको अजाब ना रहे। अल्लाह अकबर। आखिरत में कोई अजाब ना रहे, आखिरत में जहन्नम जा जाना पड़े, या दुनिया में भी उसको वो तकलीफ दे देता हूं। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। उसी से रिलेटेड के हदीस सुन ले। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यजालुल बलाउ बिल मोमिन, मोमिन के पीछे पीछे मुसीबतें लगी रहती है। हाँ, एक बीमारी आई दूसरी, एक मुसीबत से निकले दूसरी मुसीबत, एक परेशानी आए फिर दूसरे, पीछे पीछे आदमी आप बोलते हुए सुनेंगे, आदमी परेशान हो जाता है। परेशान मत हो जाओ, अल्लाह आपसे खैर चाह रहा है। कैसा खैर, हदीस सुन ले। नबी ने फरमाया, ला यजालुल बलाउ बिल मोमिन, मोमिन के साथ मुसलसल बलाएं मुसीबतें तकलीफें बीमारियां लगी रहती है, एक आई दूसरी फिर तीसरी, मुसलसल लगी रहती है। क्यों? हत्ता यल्कल्लाह, यहां तक कि अल्लाह से जाके मिलता है, लैसा अलैहि खतिया, उसका कोई गुनाह नहीं होता है, अल्लाह गुनाहों से धुल के पाक साफ करके आखिरत में लेकर जाता है। अल्लाह अकबर। सबर करो मेरे भाइयों, पल पल आपको ये सवाब दे रहा है, आपके गुनाहों का कफारा बना रहा है। इसीलिए सलब बीमार ना होते तो कहते कि क्या हो गया है। नबी ने फरमाया,
एक आदमी को आपने देखा, एक देहाती बद्दू आया, एक आदमी ने आकर शिकायत की कि मुझे दर्द सर होता है। वो बेअदब बुद्धू ने कहा कि ये सुदा क्या है, ये दर्द सर भी कुछ होता है क्या? नबी ने फरमाया जहन्नमी आदमी को देखना चाहते हो देख लो, सही हदीस है। कहा कि जिसको दर्द सर ना आए, बीमारी ना आए, वो जहन्नमी आदमी है। अल्लाह अकबर। याद रखो मेरे भाइयों, याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह तबरक ताला ने अपने नेक बंदों के साथ खैर का मुमला किया है, इसीलिए आजमाता है। एक और हदीस सुन ले, एक और हदीस सुन ले। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो जब एक बंदा बीमार होता है, बीमार अल्लाह ताला क्यों करता है, क्यों करता है? अल्लाह एक मोमिन बंदे को ऊंचा मुकाम जन्नत में देना चाहता है, जन्नत में ऊंचा मुकाम देना चाहता है। अल्लाह मोहब्बत करता है उस बंदे से और चाहता है कि इस बंदे को वो ऊंचा मुकाम दूं। उनकी नेकियां कुछ कम होती है, नेकियां कुछ कम होती है उस मुकाम तक पहुंचने के लिए। अब अल्लाह क्या करता है, उसको बीमारी में मुब्तला करता है, बीमारी में मुब्तला करता है। मौत से पहले वो बीमार होता है, कई दिनों तक बीमार रहता है। हम सोचते हैं कि अल्लाह सजा दे रहा है उसको, देखो बीमारी से पहले कितने परेशान। अल्लाह के वास्ते ऐसा ना करो, आलिमुल गैब नहीं है, अल्लाह के पास से लिखा पढ़ी करके नहीं लाए हो। आज दुनिया में बड़े बड़े जालिम देखो दंदनाते फिर रहे हैं, उनकी वाहवाही और तरक्की हो रही है, और कितने परेशान हाल है, और कितने मोमिन है जो परेशान हाल है। ये दुनिया हक बातिल का मैयार नहीं है मेरे भाई। गर्ज उस हदीस को सुन ले, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ताला बंदे को ऊंचा मुकाम जन्नत में देना चाहता है, उसकी नेकियां कम होती है। अब उसके बाद अल्लाह ताला उसको आखिरत में ऊंचा मुकाम देता है। बंदा सोचता है कि भाई इतनी नेकियां तो मेरी नहीं थी, इतनी नेकियां तो मेरी नहीं थी। अल्लाह तबरक ताला कहता है तुझे मैंने बीमारी में, तकलीफ में, मुसीबत में मुब्तला किया था। इब्ने हिब्बान की सही रिवायत है, इन रजुला लतकून लहुल मंजिला तो इंदल्लाह, अल्लाह के पास एक ऊंचा मुकाम अल्लाह देना चाहता है। मा यब लोगों बिल अमल, वो अपने अमल के जरिए वहां पहुंच नहीं पाता है। इसके बाद अल्लाह ताला क्या करता है, मिमा यजालुल्लाहु, तो अल्लाह ताला फमा यजालुल्लाहु यब्तलीहि बिमकरूह, अल्लाह ताला उसको नापसंदीदा चीजों के जरिए से आजमाता है, उसकी जिंदगी में तकलीफ मुसीबत आती है। युबल्लिगहु इय्याह, यहां तक कि अल्लाह ताला उसको उस मुकाम तक पहुंचा देता है। अल्लाहु अकबर, सुभानअल्लाह बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमाती। हाज़रीन, यह है बीमारी की चंद बशारतें, और भी बहुत सारी बातें हैं। बीमार होकर जो इंसान, देखो नबी ने फरमाया जो पेट की बीमारी में मुब्तला होके इंतकाल किया वो शहीद है, हाँ शहीद है। जो मुनहदिम होके दब के मलबे में फंस के, और मोमिन इंसान ने सही तरीके से ड्राइव कर रहा था लेकिन फिर भी वो एक्सीडेंट में मारा गया, अहले इल्म ने लिखा कि वो शहीद है। बीमार पेट की बीमारी में, ताउन की बीमारी में, कोई आम वबा में, मुसीबत में मुब्तला होके इंतकाल कर गया, वो शहीद है। अल्लाह अकबर, शहादत कैसे कितने मुकाम, और खातिमा बिल खैर के लिए अल्लाह के रसूल ने कितनी हदीसे सुनाई है। वक्त नाकाफी है कि मौत से पहले इंसान जब बीमार होता है, खासतौर से अगर मोमिन इंसान है, तो अल्लाह ताला उसको ऊंचा मुकाम देना चाहता है। लेकिन एक बात याद रखो, एक बात याद रखो, ये आखिरी बात है, बीमार होने के बाद गिला शिकवा नहीं करना, गिला शिकवा नहीं करना, ना उम्मीद और मायूस और बेसब्रा नहीं होना। अल्लाह से गिला शिकवा करके क्या कर लोगे, क्या कर लोगे? ईमान, आप तो सेहत भी लुट गई है, सेहत भी चली गई, साथ साथ आपका ईमान भी बर्बाद हो जाएगा, अकीदा भी गया, दुनिया भी लुटा लिए, आखिरत भी बर्बाद हो गई है। ये दुनिया कब तक के है, ये बेसरो सामानी का दुनिया है, और बेबिजाती का दिन की दुनिया है, चंद दिनों की दुनिया है, एक दिन सबको जाना है भाई। आखिरत हमारी सवार चाहिए, सबसे बड़ी बात होती है। तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुन ले, नबी ने फरमाया इदब तलैतुल अब्दल मोमिन, जब मैं किसी मोमिन बंदे को मुसीबत में मुब्तला करता हूं, बीमारी से दो चार करता हूं, उसके बाद वो क्या कर, लम यश्तकीला उबादी, उसके पास यादत करने वाले जो आते हैं उनके पास वो शिकायत नहीं करते हैं, गिला शिकवा नहीं करते, बेसब्रा नहीं होते हैं। याद रखो ये शर्त है, इस शर्त के साथ अल्लाह ताला कहता है अगर मैं उसको शिफा देता हूं तो उसको बेहतरीन गोश्त देता हूं, उसको बेहतरीन पोस्ट देता हूं, उसको बेहतरीन खून देता हूं। जैसे गोया के एक चीज को, एक गाड़ी है उसको सर्विस किया जाए सब सही हो जाए, ऐसे ही किसी चीज में जंग लग गई है उसको साफ किया जाए, मैं उसको पाक साफ कर देता हूं गुनाहों से भी और
قسم کے جو امراض اور جراثیم سے اس سے بھی, اور اگر انتقال کر جاتا ہے اس کے لیے جنت ہے. اللہ اکبر. حاضرین گرامی, ایسی بہت ساری بشارتیں دنیاوی زندگی میں اور آخرت میں یہ بیماریاں لے کر آتی ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ بیمار ہو تو پریشان نہ ہو, اللہ کے یہاں پر صبر کریں. اب آئیے آخر میں دو چار منٹ میں میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ اللہ سے عافیت مانگنا چاہیے. عافیت بہت بڑی دولت ہے, احتیاط کرنا چاہیے. علاج کیسے کریں بیمار ہونے کے بعد؟ علاج دیکھو دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک مادی علاج ایک روحانی علاج. روحانی علاج جیسے دعا کے ذریعے سے, قرآن کے ذریعے سے, یہ ہے روحانی علاج. اور اس کے لیے آدمی کا توکل, بھروسہ, ایمان ہونا چاہیے. صبح شام کے اذکار کا اہتمام کیا کرے, نظر بد کی دعاؤں کا اہتمام کیا کرے, حسد اور حاسدین کے شر سے بچنے کی دعاؤں کا اہتمام کیا کریں. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول نے جن چیزوں کے بارے میں, جن دعاؤں کے بارے میں بتایا, ان دعاؤں کا اہتمام کرے. میں ساری باتیں آپ کو بتا نہیں سکتا, یہ روحانی علاج ہے. قرآن کے ذریعے سے رقیہ کرے, شفا طلب کیا کرے. قرآن کے ذریعے سے, قرآن کو اللہ نے شفا بنایا ہے, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ الشِّفَا. اور اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ اللہ نے جو بھی بیماری نازل کی ہے اس کے لیے دوا بھی اللہ نے نازل کیا ہے. تو مادی علاج بھی کریں. مادی علاج یعنی جو ٹھوس چیزیں نظر آتی ہے. اللہ کے رسول نے اس کے لیے بہت ساری چیزیں بتائی ہیں, وقت ناکافی ہے. جیسے پانی سے علاج, پانی کثرت سے پیا کرو, پانی سے علاج ہے. ہاں وقت ناکافی, اور نہ میں کب کب کو دلیل دیتا. اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, سورہ قاف میں, ونزلنا من السماء ماء مبارکا, آسمان سے ہم نے مبارک پانی نازل کیا ہے. وجعلنا من الماء كل شيء حي, ہم نے پانی سے زندگی کو زندہ رکھا ہے. زندگی پانی میں ہے. یاد رکھو میرے بھائیو, پانی سے علاج کریں. شہد کے ذریعے سے علاج ہوتا ہے, کلونجی بلیک سیڈز کے ذریعے سے علاج ہوتا ہے, زمزم کے پانی کا استعمال کیا کریں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے رسول نے اور بھی بہت ساری چیزیں بتائی ہیں, ان چیزوں کا استعمال کریں. اجوا کھجور ہیں, ان چیزوں کا اہتمام بھی کیا کریں. ساتھ ہی ساتھ یہ بات یاد رکھیں میرے بھائیوں, جو ڈاکٹر اور میڈیکل سائنس کا علاج ہے وہ بھی کیا کریں, وہ بھی کیا کریں. ایک صحابی بیمار ہوئے, نبی نے فرمایا, حارث بن قلدہ جو اس وقت کے طبیب اور ڈاکٹر تھے, کہا کہ ان کے پاس جا کر علاج کرو, ان کے پاس جا کر علاج کرو. کہا کہ دیکھو نبی نے فرمایا, کہ نبی نے یہ کہا, چلو میں تمہارا علاج کر دیتا ہوں, میں ہی تمہارے لیے جو ہے چاہو تو تم پچنا لگا دیتا ہوں. نہیں, اب ہر گلی میں ہر آدمی علاج کرنے والے بن جائے ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو پروفیشنل ہے پروفیشنل طریقے سے کرنا چاہیے. تو علاج کے سلسلے میں آخر ایک بات یاد رکھیں, روحانی علاجوں میں یہ بات ہے. نبی نے فرمایا, داؤ مرضاکم بالصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج صدقہ سے کیا کرو, اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کیا کرو. صدقہ خیرات, یاد رکھو, یہ انسان کو اللہ کے غیظ و غضب سے بچاتے ہیں, بیماریوں سے شفا دیتے ہیں. صدقہ تو خیرات بھی آپ کثرت سے کیا کریں. بہت سارے سلف کا یہ طریقہ ہوتا تھا, گھر سے نکلتے تو ایک ہانڈی ہو, کچھ بھی ہو, ہنڈی ہو, جو بھی ہو رکھتے تھے. تو کیا کرتے, گھر سے نکلتے وقت ایک پیسہ وہاں ڈال دیتے, ایک روپیہ, دس روپیہ ڈال کے نکلتے تھے روزانہ, ان کا یہ صدقے کی نیت سے. اب روزانہ کسی غریب مسکین محتاج تک پہنچانا مشکل ہے, تو کیا کرتے, اس میں ڈال دیتے. اس کے بعد جب موقع ملتا وہ لے جا کے کسی غریب محتاج کو دے دیتے. روزانہ ایک صدقے کا ثواب, یعنی اس کی نیت سے آپ نے نکال دیا ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرماتا ہے. دعو مرضاکم بالصدقہ. کتنی ایسے واقعات میں آپ کو بتاؤں کہ بیماری کا علاج ہوتا ہے صدقہ کے ذریعے سے. عبداللہ بن مبارک وقت کے بہت بڑے محدث, ان کے پاس ایک آدمی آیا, کہا کہ محدث صاحب, عالم صاحب, ایک مجھے ایک گھٹنے میں ایک زخم ہے, زمانے سے اس میں خون اور پیپ رستہ ہے, بہت علاج کیا صحیح نہیں ہو رہا ہے, کچھ نسخہ بتائیے, کچھ نسخہ بتائیے. یاد رکھو میرے بھائیو, ہاں جب ساری چیزیں فیل ہو جاتی ہیں اس وقت اللہ کا کلام کام کرنے لگتا ہے. روحانی علاج اس وقت شروع ہوتے ہیں, اور ایسے چیزیں آپ کو ربانی علماء کے پاس ملیں گے. علماء سے جڑے رہو, علماء سے عداوت اور نفرت رکھنا, یاد رکھو, تمہاری دنیا اور آخرت کو برباد کر کے رکھ دیں گے. اس لیے یاد رکھو میرے بھائیو, آج فتنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے کہ لوگ علماء اور امارا سے متنفر
متنفر ہو جائیں, علماء اور امراء سے متنفر ہوں. یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے, یہ غیر سلفی طریقہ ہے میرے بھائیو. ہر پریشانی اور تکلیف میں, وقت میں, بڑے بڑے مسائل میں آ کر علماء سے مشورہ کرنا چاہیے. ہر مسئلے میں جو اہم مسئلہ ہوتا ہے علماء سے مشورہ کرنا چاہیے. آج ہمارا یہ حال ہے, وہ کیا مشورہ دے گا, اس کے بعد ہم کیا جائیں. ہم جو سب سے بڑے 40 خاں 24 مار خاں ہیں, ہم ہی سب کچھ جانتے ہیں, ہمارے پاس ہر طرح کا علم ہے, ہم سب کچھ طے کر سکتے ہیں اور ہر اعتبار سے ہم فیصلہ کر سکتے, یہ سوچتے ہیں. آئیے, انہوں نے بہترین مشورہ دیا, بہترین مشورہ دیا, کہا کہ کام کرو. نبی نے فرمایا اپنی بیماری کا علاج تم صدقے سے کرو. جہاں پر پانی کی ضرورت ہے وہاں جا کے تم کنواں کھدوا دو. وہ ڈھونڈ کے گیا, ایک جہاں جہاں پانی کی ضرورت تھی, قلت تھی, ایسے غریبوں کے محلے میں جا کر کنواں کھدوا دیا. اللہ اکبر, وہاں کنویں سے پانی جاری ہو گیا, اس کے گھٹنے سے پانی بند ہو گیا. رسنا اللہ اکبر, ایسے کتنے آپ کو ملے گا. ابھی قریب کی بات ہے, کویت کے ایک آدمی جن کا نام ہے عبداللہ مرزوقی, عبداللہ مرزوقی, سعودی سے جو مجلہ نکلتا میگزین, اس میں یہ واقعہ باقاعدہ ہے کہ بہت بڑے مالدار تھے, بہت بڑے مالدار تھے, اتنے مالدار, اللہ نے بہت دولت دیا. اچانک وہ بہت کینسر کی بیماری میں مبتلا ہو گیا. ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ دیکھو اب تمہارے لیے 4 سے 6 مہینہ کی مدت ہے, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اور وہ ملین ٹریلین ڈالر کے مالک تھا, کیا کیا؟ سب اللہ کے راستے میں صدقہ کیا. اس کے لیے وہ دل ہونا, وہ توکل ہونا, وہ دل ہونا چاہیے. یاد رکھو میرے بھائیو, چھوٹا دل رکھ کر بڑا آدمی نہیں بن سکتے ہیں, دل بڑا رکھنا چاہیے. سب کچھ اللہ کے راستے میں دے دیا اور اس کے بعد وہ عمرے کو نکل گیا. کہا کہ رکھ کے میں کیا کروں, جب کچھ بھی نہیں ہے, 6 مہینے کا 4 مہینے کا مہمان ہوں. سب کچھ دے دیا, عمرے کو نکل گیا, زمزم پیتا رہا پیتا رہا, اللہ سے دعا کرتا رہا. واپس آ کے دوبارہ ٹیسٹ کرایا, ڈاکٹر لوگ حیران اور پریشان ہے, کہا کہ آپ کے جسم میں کینسر کا کوئی جراثیم نہیں ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ, کوئی جراثیم نہیں ہے. اللہ نے ایسے ان کو شفا دے دی ہے, لیکن اس کے لیے توکل چاہیے, بھروسہ چاہیے. اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کثرت سے کیا کریں. اللہ اکبر, مسجد کے زمین کی خریداری ہوئی ہے, زمین کے لیے آپ تعاون کرتے جائیں. یاد رکھیں میرے بھائیو, یہ آپ کے پریشانیوں کو دور فرمائیں گے, صدقہ تو خیرات اور بیماروں کے بیماریوں سے شفائے کلی عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام مسلمانوں کو, مریضوں کو شفائے کلی عطا فرما. جو لوگ درخواست کی اللہ تعالیٰ ان کو بھی خصوصی طور پر شفائے کلی عطا فرما. جن کے رشتہ دار و اقارب انتقال ہو چکے ہیں, اللہ ان کو صبر دیں, پل پل اجر دیں, نعم البدل عطا فرما دے. اللہ مصیبتوں میں, تکلیفوں میں, پریشانیوں میں ہمیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ دنیا کی یہ جو چند دنوں کی زندگی ہے, اس زندگی کو اللہ تعالیٰ برتنے اور صبر کر کے تیرے پاس سرخروگ ہو کے ایمان کے ساتھ جانے کی توفیق عطا فرما. اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما. اللہ مسلمانوں کو صبر دے, اجر دے, بیماروں کو صبر دے, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما. جو لوگ لا اولاد ہیں ان کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرما, صاحب اولاد کے اولاد کو نیک صالح عطا فرما, برسرے روزگار لوگوں کی روزگاری میں برکت عطا فرما, بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دے, مقروضوں کی قرض کے لیے راستہ نکال دے. اللہ تبارک تعالی جو یہاں پر موجود ہے, سب کے دلوں کی جائز مرادوں کو, تمناؤں کو پورا فرما دے. جب دکھ دنیا میں رکھنا, ایمان و امان کے ساتھ رکھنا, خاتمہ بالخیر فرمانا, قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا, اور اللہ تعالی جنت الفردوس میں, اعلی علیین میں نبی کی شفاعت اور رفاقت نصیب فرما دینا. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.